दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम सुरेंद्र ग्रोवर और मैं कैथर से बिलोंग करता हूँ। आइए आज हम मिलते हैं रेनेटस नोवा के बहुत अच्छे रिजल्ट के साथ। हाँ जी, आपका नाम बताइए, क्या नाम है आपका? माय नेम इज़ भगवान सिंह फ्रॉम पातड़ा। भगवान सिंह फ्रॉम पातड़ा। पातड़ा, ठीक है। और आप बताइए, आपको रेनेटस नोवा का यूज़ करने से पहले क्या क्या प्रॉब्लम थी? मेरे को थी सर प्रॉब्लम पहले खंग जुकाम की, वो भी ठीक हो गई। खंग मतलब खांसी? खांसी की प्रॉब्लम थी, ठीक है। एक नज़ले की, नज़ले की, और दूसरा था मेरे को तेजाब की प्रॉब्लम। तेजाब की समस्या, बहुत वो बढ़िया। इस पर रेंटस शीशी खाने से सेट हो गया। ठीक है। अच्छा, आपने ये खंग की और तेजाब की पहले कहीं दवाई ली है? लेते सर, डेली लेता था। अंग्रेजी दवाई खाते थे पहले? हाँ जी। तो आपको उससे कोई आराम नहीं लगा था पूरा? नहीं, उससे नहीं लगा था। ठीक है। 1 महीना खाई है ये दवाई। अच्छा। उससे सभी प्रॉब्लम सेट है। अच्छा, अभी आप इसको 1 महीने से खा रहे हो? हाँ जी, लगातार चल रहा है। लगातार खा रहे हो? हाँ जी। अच्छा, और जब से आप इसको खा रहे हो, आपको क्या क्या आराम है प्रॉपर तरीके से? सांस की प्रॉब्लम थी वो भी खत्म हो गई, नज़ले की थी वो भी खत्म हो गई, ठीक है। तेजाब की थी वो भी खत्म हो गई। ठीक अब है। चलने फिरने की थी, जब दौड़ते थे सांस चढ़ता था, वो भी सेट है अभी। अच्छा अच्छा, यानी कि आपको पहले से काफ़ी फर्क है। फर्क है, आराम है। हाँ बहुत जी। बढ़िया। तो आप इस प्रोडक्ट को लेके काफ़ी संतुष्ट हो? हाँ जी। ठीक है। अच्छा, आप ज़रा ये बताइए, जो लोग आपको भी देख रहे हैं ना, आप उन लोगों को इस प्रोडक्ट के बारे में क्या कहना चाहोगे? मैं कहना चाहूँगा कि ये प्रोडक्ट सबसे बढ़िया है, हम्म। और ना ही अंग्रेजी दवाइयों में है, देसी दवाई है कि जड़ी बूटियों से बनी हुई। हम्म। ये ही लें, सबको फर्क पड़ेगा। बहुत बढ़िया। देखिए दोस्तों, इनको 3-4 प्रकार की प्रॉब्लम में बहुत आराम है। खांसी में आराम है, इनको तेजाब बनता था उसमें भी आराम है, इनको सांस भी चढ़ता था उसमें भी काफ़ी आराम है, और इनको शरीर के अंदर भी काफ़ी एनर्जी है। तो अब बारी आपकी है। अगर आप भी चाहते हो अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाना, सुखी बनाना, तो आप भी रेनेटस नोवा का यूज़ कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।